हेलो फ्रेंड्स, माय सेल्फ रसिका पगारिया फ्रॉम अरहम कॉलेज. इन लास्ट लेक्चर वी वर स्टडिंग अबाउट द सत्याग्रह एंड ऑल, राइट. वी वर स्टडिंग अबाउट द अहिंसा और नॉन वायलेंस. अपन ने थोड़ा पाठ किया था उसमें का, जैसे कि लास्ट का ही रहा था. हाँ, अहिंसा के बारे में ये क्या है. गांधी जी सेड दैट अहिंसा रिप्रेजेंट वन ऑफ द बेसिक एंड इसेंशियल क्वालिटी ऑफ मैनकाइंड, राइट. That does not mean that non-violence does not have any place in life. In fact, even in preserving one's existence, one has to commit ahimsa of other kind. See, love is a kind of feeling of oneness. So, अगर आप प्यार से सब कुछ करोगे तो आपके दिमाग में anger, hatred, revenge, jealous ये feeling नहीं रहनी चाहिए. अगर ये feeling रहेगी तो ये आपका सबसे बड़ा ऑब्स्टेकल रहेगा इन द वे ऑफ लव. अकॉर्डिंग टू गांधी, लव इज द एनर्जी दैट क्लींसेस वंस इनर लाइफ एंड अपलिफ्टेड, एंड एज सच लव कॉम्प्रिहेंड सच नोबल फीलिंग एज बिलोंगनेस, कंपेनियन, फॉरगिवनेस, टॉलरेंस, जेनरोसिटी, काइंडनेस, सिंपथी एक्सेट्रा. गांधी बिलीव दैट विदाउट द प्रैक्टिस ऑफ नॉन वायलेंस ट्रूथ कैन नॉट बी रियलाइज. गांधीजी employed a curious argument to establish this point. Gandhi stated that God and truth are identical. All beings are united by God, and the act of unification is made possible through love or non-violence. So, non-violence is ultimately the cementing bond of the universe that has its origin in God or truth. See, non-violence an example. गांधी जी ने नॉन वायलेंस के बारे में कुछ इंस्ट्रक्शन दिए थे उनके फॉलोवर्स को एट द टाइम ऑफ सत्याग्रह मूवमेंट इन इंडिया. वो इंस्ट्रक्शंस क्या है? अ सत्याग्रह दैट इज अ सिविल रेजिस्टेंस विल हेल्प, देन ही विल सफर द एंगर ऑफ द अपोनेंट. इन डूइंग सो ही विल पुट अप विद असॉल्टेड फ्रॉम द अपोनेंट नेवर रिलेटेड. व्हेन एनी पर्सन इन अथॉरिटी सीक टू अरेस्ट अ सिविल रेजिस्टर, ही विल voluntarily submit to arrest and he will not resist the attachment or removal of his own property if any when it is sought to be confiscated by authority. If a civil resister has any property in his possession as a trustee, he will refuse to surrender it. Even through in defending it, he might lose his life. Non-retaliation excludes swearing and cursing. Therefore, a civil resister will never insult his opponent and therefore also not take part in any of the newly coined crises which are contrary to the spirit of ahimsa. A civil resister will not salute the Union Jack, nor will he insult it or official English or England. In the course of the struggle, if anyone insults an official or commits an assault upon him, a civil resister will protect such officer or officials from the insult or attack even at the risk of his life. Then theory of Gram Samaj. See, गांधी जी को क्या लगता है, विलेज ने अपना काम सारा खुद का खुद करना चाहिए, मतलब विलेजर्स को कंप्लीट रिपब्लिक देना चाहिए. इट शुड बी सेल्फ सफिशियंट एज रिगार्डेड द बेसिक नेसेसिटी ऑफ लाइफ, राइट. विलेजर्स ने क्या करना चाहिए, खुद ही सारे क्रॉप्स ग्रो करना चाहिए, फूड क्रॉप्स, और साथ में कॉटन ताकि वो उससे कपड़ा बनाना चाहिए, और एरिया शुड बी रिजर्व फॉर कैटल रेजिंग एंड फॉर रिक्रिएशन एंड गेम्स. द विलेजर्स विल ग्रो मनी क्रॉप इफ लैंड अवेलेबल. इट विल हैव इट्स ओन थिएटर, पब्लिक हॉल एंड स्कूल, लाइक प्रॉपर. इट विल मेंटेन इट्स वाटर वर्क. प्राइमरी एजुकेशन शुड बी कंपल्सरी, और हर किसी ने एक्टिवली पार्ट करना चाहिए जो भी काम कर रहे हैं. इट शुड बी कंडक्टेड ऑन कोऑपरेटिव बेसिस. देयर विल बी नो कास्ट सिस्टम एंड अनटचेबिलिटी. द विलेजर्स विल मेक अरेंजमेंट फॉर द प्रोटेक्शन टू द सिस्टम ऑफ विलेज गार्ड, राइट. द गवर्नमेंट विल हैव द पंचायत ऑफ 5 पर्सन, और ये अडल्ट विलेजर्स इट विल बी बेस्ड ऑन सर्टन क्वालिफिकेशंस. The panchayat will be the legislative, judiciary and executive combined. The panchayat will work through law of its own making. Then the fir industries wagera bhi acche se chalenge. The village republic would be organized like a concrete circle in the ocean, not like a pyramid.
There would thus be no domination but natural independence. Gandhiji's concept of Gram Swaraj is an alternative model of economic, political organization and social order. It would give freedom, dignity and justice to even the last man. Now, moving forward, Gandhiji's view on Swaraj. By Swaraj, he means freedom and self-rule, which should be practiced at three levels. जब अपन यहाँ पे स्वराज की बात कर रहे हैं, स्वराज यानी क्या? फ्रीडम एंड सेल्फ रूल, विच शुड बी प्रीस्ट एट थ्री लेवल. फर्स्ट लेवल क्या है? इन द केस ऑफ इंडिविजुअल स्वराज, इट इज सेल्फ कंट्रोल और स्वराज ऑफ द सेल्फ. अब यहाँ पे अकेले खुद की आज़ादी की बात कर रहे हैं, तो अपन खुद ने कंट्रोल करना चाहिए और इट इज़ द स्वराज ऑफ द सेल्फ. इन केस ऑफ स्वराज फॉर द नेशन, और अभी स्वराज देश के लिए भी तो ज़रूरी है, स्वराज फॉर द नेशन इंडिया. एंड इन केस ऑफ कम्युनिटी लेवल, इट इज़ द ग्राम स्वराज और फ्रीडम ऑफ विलेज. खुद की आज़ादी की बात करो तो सेल्फ स्वराज, नेशन की बात करो तो इंडिया नेशन का स्वराज, और कम्युनिटी लेवल पे बात करो इट इज़ अ ग्राम स्वराज और फ्रीडम ऑफ विलेज. नाउ विल टॉक अबाउट द इंडिविजुअल स्वराज. गांधीजी चैम्पियन द कॉज ऑफ इंडिविजुअल फ्रीडम. सी, गांधी जी ने क्या किया है? गांधी जी चैम्पियन द कॉज ऑफ इंडिविजुअल फ्रीडम. इन हिज वर्ड, स्वराज रियली मीन्स सेल्फ कंट्रोल. इन हिज वर्ड्स, गांधी जी के वर्ड्स में स्वराज का मीनिंग क्या है? सेल्फ कंट्रोल, मतलब खुद का खुद पे काबू रखने का. ओनली ही इज केपेबल ऑफ सेल्फ कंट्रोल, ऑब्जर्व द रूल ऑफ मॉरिटी, डज नॉट चीट और गिव अप ट्रूथ, एंड डज हिज ड्यूटी टुवर्ड्स हिज पेरेंट्स, वाइफ एंड चिल्ड्रन, सर्वेंट्स एंड नेबर्स. कौन है ये सेल्फ कंट्रोल के काबिल? अभी हर कोई अपने हर कोई सेल्फ कंट्रोल कर सकता है क्या? नहीं. कौन है केपेबल सेल्फ कंट्रोल के? जिनको रूल्स ऑफ मॉरलिटी पता है, समझ में आता है वो, और जो कभी किसी को धोखा नहीं देते या फिर हमेशा सच की राह पे चलते हैं, और जो अपनी ड्यूटीज़ निभाते हैं अपने पेरेंट्स के प्रति, वाइफ के प्रति, बच्चों के प्रति, एंड इवन द सर्वेंट्स एंड नेबर्स, जो सबके प्रति अपने कर्तव्य निभाते हैं, राइट, जो सबके प्रति अपना काम अच्छे से करते हैं, उन्हीं को अपन बोलते हैं वही केपेबल ऑफ सेल्फ कंट्रोल. Where we were. Such a man is in enjoyment of Swaraj. जो ये आदमी सब कर सकता है, लाइक सब तरफ से अपनी ड्यूटी अच्छे से निभाता है, राइट टूवर्ड सर्वेंट, नेबर, पेरेंट्स, वाइफ, चिल्ड्रन, हाँ, किसी को धोखा नहीं देता, सच्चाई की राह पे चलता है, वही आदमी ये स्वराज एंजॉय कर सकता है. A state enjoy Swaraj if it can host of a large number of such good citizens. अब स्टेट भी स्वराज कब एंजॉय कर सकता है? इफ़ इट कैन होस्ट ऑफ लार्ज नंबर ऑफ सच गुड सिटीजन. अब उसके पास भी अब इतने सब सिटीजन सब अच्छे से रहेंगे, तब भी वो स्वराज बूस्ट कर सकता है, तब भी सब कुछ अच्छे से चल सकता है यहाँ पे. नाउ मूविंग टूवर्ड्स द नेक्स्ट पॉइंट. काफ़ी थे इन एन इंडिविजुअल स्वराजिस्ट हैज़ टू ऑब्जर्व 11 वर्ड्स. इंडिविजुअल जो स्वराज से जी रहा है, जो उसको स्वराज एंजॉय करना है, उसके लिए 11 वर्ब्स ज़रूरी है. 11 वर्ब्स एक्सेप्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. अब ये 11 वर्ब्स क्या है? ट्रुथ, नॉन वायलेंस, नॉन स्टीलिंग, नॉन पोजिशन, सेलिबेसी, फियरलेस, मैनुअल लेबर, नॉन इंडोलेंस इन फूड, यूज ऑफ स्वदेशी, इक्वल रिस्पेक्ट टू ऑल रिलीजन, एंड इरेडिकेटिंग अनटचेबिलिटीज. 11 वर्ब्स क्या है? नॉन वायलेंस, नॉन स्टीलिंग, नॉन पोजिशन, नॉन पोसेशन, सेलिबेसी, फियरलेसनेस, मैनुअल लेबर, नॉन इंडोलेंस इन फूड, यूज ऑफ स्वदेशी, इक्वल रिस्पेक्ट फॉर ऑल रिलीजियस, एंड इरेडिकेटिंग अनटचेबिलिटी. गांधी considered individual as an end and at such opposed to
subordination. See, Gandhi considered individual as an end. जो ये स्वराज अपना लेता है, जो ये अच्छे से काम करता है, considered individual as an end and as such opposed to subordination. Then Swaraj for the nation. Moving towards the second point, that is Swaraj for the nation. Gandhiji was a staunch nationalist. See, Gandhiji क्या थे? एक बहुत अच्छे, एक बहुत बड़े nationalist थे. He wanted to free India from the clutches of the Britishers. बराबर है, गांधी जी को क्या था? इंडिया को आज़ाद कराना था ब्रिटिशर्स से. His idea of Swaraj for the nation includes the following point. See, अब गांधी जी के आइडिया ऑफ स्वराज के लिए कुछ पॉइंट्स उन्होंने इंक्लूड किए हैं. दिस पॉइंट्स आर एज फॉलो. अपोजिशन टू इम्पेरियलिज्म. गांधी जी वॉज अगेंस्ट कॉलोनियल हेगेमोनी. सी, अपोजिशन टू इम्पेरियलिज्म. सी, गांधी जी वॉज अगेंस्ट कॉलोनियल हेगेमोनी. बाय एंड लार्ज ही वॉन्टेड टू ऑब्टेन फ्रीडम फ्रॉम द क्लचर्स ऑफ द ब्रिटिशर्स गिवन अ क्लैरोनिना कॉल डू और डाई. गांधी जी वॉज अगेंस्ट कॉलोनियल हेगेमोनी और उन्होंने बोला अगर आपको आज़ादी चाहिए ब्रिटिशर्स से तो डू और डाई, या तो करो सब कुछ अच्छे से या तो मरो. व्हेन द क्विट इंडिया रिजोल्यूशन वॉज पास्ड इन 1842, गांधी जी ऑब्जर्व. जब ये क्विट इंडिया मूवमेंट रिजोल्यूशन पास हुआ था इन 1942, गांधी जी ने ऑब्जर्व किया था, आई देयरफॉर वांट फ्रीडम इमीडिएटली दिस वेरी नाइट बिफोर डॉन इट इफ इट कैन बी हैड. दस ही पोजेस्ड इम्पेरियल टूथ एंड नेल. गांधी जी ने क्या बोला था? मुझे फ्रीडम तुरंत चाहिए, ये आपकी आखिरी रात होगी यहाँ पे, सुबह तक आप लोग यहाँ से निकल जाना चाहिए. इतना हार्शली गांधी जी ने उन लोगों को बोला था. देन एडवोकेसी ऑफ स्वदेशी. गांधी जी टोल्ड दैट इन बॉडी माइंड एंड स्पिरिट वन शुड बी स्वदेशी. गांधी जी ने क्या बोला? दिमाग से, शरीर से और मन से आप स्वदेशी बनो. मतलब सिर्फ स्वदेशी ही अपनाओगे, जो भी अपनाओगे स्वदेशी अपनाओगे, जो भी फाइट करोगे स्वदेशी से ही फाइट करोगे. स्वदेशी मूवमेंट यानी नॉन कोवायलेंस, ये सब नहीं करते हुए अच्छे से आप फाइट करोगे, राइट. ही एडवाइज टू गिव अप फॉरेन गुड्स एंड अडॉप्ट कंट्री मेड गुड्स. उन्होंने लोगों को क्या बोला? आप ये फॉरेन गुड्स अपनाना छोड़ दो एंड अडॉप्ट अ कंट्री मेड गुड्स. जो भी गुड्स अपने इंडिया में बनेंगे वही यूज़ करो, फॉरेन गुड्स आप बिल्कुल यूज मत करो. स्वदेशी टीचर्स दैट बींग बॉर्न इन इट एंड हैविंग इनहेरिटेड हिज कल्चर आई एम फिटेड टू सर्व हर एंड शी हैज़ अ प्रायर क्लेम टू माई सर्विस. स्वदेशी टीचर्स अस दैट. स्वदेशी अपने को क्या बोलते हैं? अपन इस धरती में बॉर्न हुए हैं, अपना कल्चर क्या है वो देखो, और इस धरती पे जो भी बनता है वो मेरा रहेगा और वो मैं ही अपनाऊंगा. बट माई पैट्रोनिज्म इज नॉट एक्सक्लूसिव, इट इज कैलकुलेटेड नॉट टू हर्ट एनी अदर नेशन. सी, बट मेरा पैट्रोनेज मतलब देश के प्रति जो प्यार है वो अलग नहीं है. ये क्या है? देश के प्रति मेरा प्यार है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि मैं इसके लिए, मेरी देश की खुशी के लिए मैं दूसरे नेशन को हर्ट करूँ. बट टू बेनिफिट ऑल इन द ट्रू सेंस ऑफ वर्ड. बट हर किसी को फ़ायदा होना चाहिए, सही तरीके से, सही वर्ड से हर किसी को उसका फ़ायदा होना चाहिए. देन होम रूल. गांधी जी एडवोकेटेड होम रूल. गांधी जी ने क्या बोला? हम हमारा रूल करेंगे. होम रूल यानी हम हमारी कंट्री खुद रूल करेंगे. ही रिजेक्टेड द आइडिया ऑफ प्रेयर एंड पिटिशन वन ऑफ द मॉडरेट एंड एम्फसाइज दैट द नीड ऑफ दैट आर वॉज सेल्फ रूल और होम रूल. गांधी जी ने क्या किया यहाँ पे? गांधी जी ने बोला होम रूल रहेगा. उन्होंने रिजेक्ट किया कि बाबा प्रेयर पिटिशंस हमको कुछ भी नहीं चाहिए, अभी हमको ब्रिटिशर्स से कुछ भी नहीं चाहिए सिवाय आज़ादी के. द नीड ऑफ आर वॉज सेल्फ रूल और होम रूल. ही ऑब्जर्व बोल्डली. उसने बोल्डली ऑब्जर्व किया, इफ द इंग्लिश वेकेटेड इंडिया बैग एंड बैगेजेस इट मस्ट नॉट बी सपोज दैट शी वुड बी
वी डोंट। देखो अब उसने बोला, अब ये इंग्लिश लोगों ने क्या किया है, बहुत से अपने इंडिया बैग्स बैगेजेस बहुत भर लिया उन्होंने आपका, अभी इतना भर लिया है कि इंडिया एक विडो हो गई है, मतलब जिसके पास कुछ भी नहीं रहा। अ होम रूल कैन बेटर टैकल द सिचुएशन वॉट एवर चैरिटीज इट मे बी। अब अगर अपन होम रूल ले लेंगे, हमारा कंट्री हम खुद ले लेंगे, तो क्या है, जो भी सिचुएशन रहेगी अपन अपना टैकल करेंगे उस सिचुएशन को, और अपन अपना सब कुछ अच्छे से कर लेंगे यहाँ पे। देन नेक्स्ट पॉइंट इज द पार्लियामेंट्री स्वराज। आउट एंड आउट गांधी जी वॉज अ डेमोक्रेट। आउट एंड आउट क्या है, गांधी जी क्या थे, गांधी वॉज अ डेमोक्रेट। ही वॉन्टेड टू फ्री इंडिया फ्रॉम द कल्चर ऑफ वेस्टर्न डेमोक्रेसी। गांधी जी को क्या चाहिए था, अपना इंडिया फ्री करना था फ्रॉम द कल्चर ऑफ वेस्टर्न डेमोक्रेसी। ही वॉज ओनली, इट वॉज ओनली बिकॉज दैट डेमोक्रेसी इज फुल ऑफ वायलेंस एंड इट रिस्टोर्स टू कंस्क्रिव मेथड्स टू मेंटेन लॉ एंड ऑर्डर। अब क्या है, गांधी जी को क्या है, उसको गांधी जी को इंडिया को फ्री करना है फ्रॉम द वेस्टर्न डेमोक्रेसी। क्यों, क्योंकि यहाँ पे इनके पास क्या है, ये लोग क्या कर रहे हैं, ब्रिटिशर्स खाली वायलेंस कर रहे हैं, बहुत वायलेंस कर रहे हैं, ज़बरदस्ती लॉ एंड ऑर्डर ला रहे हैं एंड ऑल। इससे अपना भला कभी कुछ होने वाला है क्या, इससे अपना भला कभी कुछ भी नहीं होने वाला है। ही वॉन्टेड अ स्टेट वेर एन इंडिविजुअल विल सी गॉड विद इन अदर इंडिविजुअल एंड नॉन वायलेंस विल ट्रम्प ओवर ब्रूटल फोर्स। सी उनको ऐसा स्टेट चाहिए जहाँ पे अपन भगवान देखे, हर इंसान को, हर इंडिविजुअल को अपन भगवान माने और नॉन वायलेंस की राह पे चले, ताकि विल ट्रम्पन ओवर द, ताकि अपन ये जो ब्रूटल फोर्स है, ये जो ब्रिटिशर्स है जो फोर्सफुली अपने यहाँ पे रह रहे हैं, फोर्स अपने यहाँ पे हर चीज़ का फोर्सफुली कर रहे हैं, उनसे अपन बच सके। मीन्स एन एंड रिलेशनशिप फॉर द स्वराज ऑफ अ नेशन। गांधी जी पुट इमेंस ऑन द रिलेशन ऑफ मीन्स विथ एंड। फॉर द स्वराज ऑफ अ नेशन गांधी जी पुट एम्फसाइज ऑन द रिलेशन ऑफ मीन्स विथ एंड। ही एम्फसाइज्ड ऑन द रिलेशन ऑफ मीन्स विथ एंड से गांधी जी ने क्या किया, गांधी जी एम्फसाइज्ड ऑन द रिलेशन ऑफ मीन्स विथ एंड। ही एम्फसाइज्ड ऑन द फैक्ट दैट स्टेट इज नॉट एन एंड इन इट्सेल्फ से उन्होंने एक फैक्ट बोला कि स्टेट क्या है, खुद में पूरा एंड नहीं है, स्टेट इज नॉट एन एंड इन इट्सेल्फ। इट इज वन ऑफ द मीन टू सिक्योर द ग्रेटेस्ट गुड फॉर द इंडिविजुअल इन साइड द सोसाइटी से। इट इज़ क्या है, ये एक तरीका है ताकि यू सिक्योर द ग्रेटेस्ट गॉड फॉर द इंडिविजुअल इन साइड द सोसाइटी। एक तरीका है जहाँ पे आप सिक्योर करो द ग्रेटेस्ट गॉड गुड फॉर द इंडिविजुअल इन साइड द सोसाइटी। दस स्टेट शुड अडॉप्ट फेयर मीन्स फॉर अचीविंग फेयर एंड्स। अब स्टेट क्या करना चाहिए, स्टेट शुड अडॉप्ट फेयर मीन्स, सही तरीका अपनाना चाहिए ताकि फेयरली सब कुछ एंड कर सके, गलत तरीका विल लैंड अप यू इन अ रॉन्ग वे। देन नेक्स्ट पॉइंट इज द ग्राम स्वराज। ग्राम स्वराज इज द थर्ड कैटेगरी ऑफ स्वराज विथ विच गांधी जी इन्वेस्टिगेटेड। स्वराज, ग्राम स्वराज क्या है, ये एक थर्ड कैटेगरी ऑफ द स्वराज है जहाँ पे गांधी जी इन्वेस्टिगेट करते हैं। ही रियली वॉन्टेड स्वराज ऑफ सेल्फ रूल बाय द पीपल ऑफ इंडिया हु रिप्रेजेंट द रूलर मास। वो गांधी जी क्या चाहते हैं, उनको सच में स्वराज चाहिए ताकि वो लोग खुद ब खुद रूल कर सके इंडिया भी, और जो सारे इतने सारे लोग हैं वो तो एक साथ रूल नहीं कर सकते, तो वो क्या है, वो उनके रिप्रेजेंटेटिव खुद ब खुद चूज करेंगे एंड दे विल रूल द कंट्री और अपन सब कुछ सेल्फ गवर्न करेंगे। टाइम एंड अगेन ही ऑब्जर्व, गांधी जी क्या है, बार बार एक ही चीज़ ऑब्जर्व कर रहे थे, इंडिया सोल लिव्स इन द विलेज से, इंडिया की जान कहाँ पे है, विलेज में है। ही वॉन्टेड दैट पावर स्ट्रक्चर शुड बिगिन फ्रॉम द बिलो। तो गांधी जी क्या बोलते हैं, तो पावर स्ट्रक्चर जो भी है वो पहले नीचे लेवल से चालू करो, लाइक राइट फ्रॉम द विलेज, क्योंकि विलेज क्या है, इट इज़ द सोल ऑफ इंडिया। अगर सोल अच्छे से आप रिप्रेजेंट करोगे, सोल अच्छे से काम करेगा, तभी तो बाकी सब कुछ अच्छे से काम करेंगे। दिस सुबल्टर्न अप्रोच ऑफ गांधी मेड हिज ग्राम स्वराज व्यू वेरी स्ट्रॉन्ग। ये जो गांधी जी का अप्रोच था, इससे क्या हुआ,
ग्राम स्वराज क्या है, बहुत ज़्यादा स्ट्रांग बन गया। ही ड्रीम्ड ऑफ विलेज रिपब्लिक इन द फ्री इंडिया। उसने क्या किया, विलेज एक ड्रीम देखा जहाँ पे विलेज क्या है, विलेज रिपब्लिक इन फ्री इंडिया, विलेज एक रिपब्लिक में काम कर रही है फ्री इंडिया में। देन गांधीज़ पैराडिग्म्स ऑफ ग्राम स्वराज। सी गांधी जी पैराडिग्म्स ऑफ ग्राम स्वराज क्या है ये बोलना चाहते हैं। सी गांधी जी पैराडिग्म्स ऑफ ग्राम स्वराज, जब गांधी जी इसको विलेजेस को इतना इम्पोर्टेंट दे रहे, ग्राम स्वराज की बात कर रहे, तो उसके लिए कुछ ना कुछ तो एक पिलर खड़े, कुछ स्ट्रॉन्ग पिलर्स खड़ा करना पड़ेगा उनको। तो लेट्स सी, गांधीयन पैराडिग्म्स ऑफ ग्राम स्वराज वॉज एसेंशियली बेस्ड ऑन थ्री पिलर्स ऑफ ईज, नेमली एडुकेशन, एम्प्लॉयमेंट, एम्पावरमेंट, विच कैन बी डिस्क्राइब्ड एज अंडर एडुकेशन। गांधीजी पर्स्यूट ऑफ विलेज गोल्स एज द प्राइमरी एजेंसी ऑफ सोशल ट्रांसफॉर्मेशन एम्ड एट फैसिलिटिंग द प्रोसेस ऑफ सेल्फ रिलायंस ऑफ द लोकल कम्युनिटीज। सी गांधीजी क्या करते हैं, गांधीजी क्या बोलते हैं, विलेज स्कूल में क्या है, प्राइमरी एजुकेशन तो रहना ही चाहिए, और ये प्राइमरी एजेंसी, प्राइमरी एजुकेशन मिलने के बाद क्या है, ये प्राइमरी स्कूल्स जो है वो प्राइमरी एजेंसी के जैसे काम करेगी ऑफ सोशल ट्रांसफॉर्मेशन, जहाँ पे इट एम्स एट फैसिलिटिंग द प्रोसेस ऑफ सेल्फ रिलायंस ऑफ द लोकल कम्युनिटीज, जहाँ पे ये क्या काम करेगी, लोगों को सेल्फ रिलायंस देगी, खुद की खुद पहचान करा के देगी ऑफ द लोकल कम्युनिटीज। टू हिम द एम ऑफ रूरल स्कूलिंग वॉज मोर देन द मेयर एक्सरसाइज ऑफ एनेबलिंग ईच चाइल्ड विद द बेसिक नॉलेज ऑफ थ्री आर्स। टू हिम, ये उन गांधी जी को स्कूल लोग रूरल स्कूलिंग इतना इम्पोर्टेंस क्यों देना है, ताकि बच्चों को बेसिक नॉलेज मिले, क्योंकि स्कूल ऐसी जगह है जहाँ पे वी एडुकेट आवर किड्स एंड ऑल, वेयर द किड्स आर एडुकेटेड, तो बच्चों को कम से कम बेसिक नॉलेज मिले, दैट इज ऑफ थ्री आर्स, नेमली रीडिंग, राइटिंग एंड अरिथमेटिक, पढ़ना, लिखना और मैथ सॉल्व करना, कैलकुलेट करना, ये सब आना चाहिए। दिस आर द बेसिक नॉलेज जो हर बच्चे को मिलना चाहिए और ये आपको स्कूल में ही मिलेगा। ही थॉट ऑफ द विलेज स्कूल एज द बेसिक एजेंसी ऑफ प्रिपेयरिंग फ्यूचर सिटीजन हु कुड एक्ट एज रोल मॉडल ऑफ द की आर्किटेक्ट ऑफ द डेस्टिनी ऑफ देयर कम्युनिटीज। अब ये जो विलेज स्कूल है ये क्या है, ये जो विलेज स्कूल है इट विल एक्ट एज अ बेसिक एजेंसी ऑफ प्रिपेयरिंग फ्यूचर सिटीजन, जैसे क्या है, फ्यूचर सिटीजन अच्छे से बढ़ेंगे एंड इट वुड एक्ट एज अ रोल मॉडल, और ये जो सिटीजन जो अच्छा पढ़ लिख के आगे बढ़ेंगे वो एक रोल मॉडल बनेंगे अपनी कम्युनिटी के लिए, और वो एक आर्किटेक्चर फॉर्म करेंगे, राइट, एक स्ट्रॉन्ग आर्किटेक्चर फॉर्म करेंगे और अपनी कम्युनिटी को हेल्प करेंगे। गांधी जी वॉन्टेड रूरल स्कूल टू एक्ट एज अ फोकल पॉइंट ऑफ द डेवलपमेंट प्रोसेस एट द ग्रास रूट लेवल। गांधी जी को ये रूरल स्कूल कैसे चाहिए, ये एकदम अच्छे से चाहिए, ताकि वो डेवलपमेंट प्रोसेस अच्छे से हो, राइट फ्रॉम ग्रास रूट लेवल से, मतलब जड़े ऐसे, जैसे झाड़ की अगर जड़े मजबूत हो तो झाड़ अच्छे से टिका रहता है, तो गांधी जी को ये लोकल स्कूल, रूरल स्कूल ग्रास रूट लेवल से मजबूत चाहिए। अकॉर्डिंग टू हिज बिलीव द स्कूल चाइल्ड वेर बेस्ट सूटेड टू प्ले द रोल ऑफ चेंजिंग एजेंट इन द ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ द लोकल कम्युनिटी। सी अभी अकॉर्डिंग टू गांधी जी क्या बिलीव करते हैं, ये स्कूल चिल्ड्रन सबसे बेस्ट रहते हैं, ताकि वो ट्रांसफॉर्म कर सके, एंड दे वुड एक्ट एज अ ट्रांसफॉर्मिंग एजेंट इन द ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ द लोकल कम्युनिटी। इन एडिशन ही वॉन्टेड द टीचर्स टू एक्ट एज अ सोशल एडुकेटर एंड मोटिवेटर इन ऑर्डर टू एंड टू द स्पिरिट ऑफ सेल्फ रिलायंस इन द विलेजेस। सी टीचर्स भी कैसे चाहिए, अच्छे खासे एडुकेटर चाहिए, मोटिवेटर चाहिए, ताकि उन बच्चों में स्पिरिट ऑफ सेल्फ रिलायंस रहे। वन ऑफ द मोस्ट डोमिनेटिंग फीचर ऑफ ताई तालीम अकॉर्डिंग टू बापूस विजन वॉज टू एंश्योर दैट विलेज स्कूल फंक्शन एट द टेम्पल ऑफ लर्निंग टू प्रिपेयर अ पोटेंशियल कैडरे ऑफ द सर्वेंट्स ऑफ सोसाइटी एट द लेवल ऑफ ईच कम्युनिटी। एज पर गांधी जी, वन ऑफ द एक अच्छा फीचर, डोमिनेटिंग फीचर ऑफ
तय तालीम अकॉर्डिंग टू बापूज मिशन क्या है कि बाबा स्कूल को एक मंदिर के जैसा रखो जहाँ पे आपको नॉलेज मिलता है, जहाँ पे आप सब कुछ सीखते हो राइट, और हर कोई काम अपना खुद से खुद करे। ऑल्सो ही कंसेप्ट ऑफ विलेज स्कूल एज प्रिपरेटरी एजेंसीज फॉर एंटरप्रेनरशिप प्रमोशन, और उसने ये जो विलेज जैसे स्कूल्स को उनको क्या बोला है, ये एक एजेंसी के जैसे काम करेंगे जहाँ पे आगे अपने को एंटरप्रेनरशिप मिलेगी, प्रमोशन के लिए एंटरप्रेनर बनेंगे। द अंडर करंट ऑफ इस फिलोसॉफी ऑफ रूलिंग स्कूल वॉज देयरफॉर टू एंश्योर दैट एवरी विलेज डेवलप्स इनटू सेल्फ रिलायंस एंड वाइब्रेंट यूनिट ऑफ सोसाइटी एट द ग्रास रूट लेवल ऑफ द कंट्री। सी द अंडर करंट ऑफ हिस फिलोसॉफी ऑफ रूलिंग ऑफ द रूलर स्कूलिंग वॉज देयरफॉर अपने को क्या है टू एंश्योर दैट, अपने को देखना है कि हर विलेज सेल्फ सफिशिएंट बने, सेल्फ रिलायंट बने और अपना सोसाइटी यूनिट रहे, यूनाइटेड रहे। और ये कहाँ से चालू होना चाहिए, इट शुड बी फ्रॉम द ग्रास रूट लेवल ऑफ द कंट्री। विल वाइंड अप अवर लेक्चर हियर, इन नेक्स्ट लेक्चर विल स्टार्ट विद द एम्प्लॉयमेंट एंड देन एम्पावरमेंट। यू कैन रीड द टॉपिक वेल, इफ यू हैव एनी डाउट मेल मी ऑन माई मेल आई डी। माई मेल आई डी इज rasika.pagaria@arahamedu.in। थैंक यू।